हेलो फ्रेंड, मैं हूँ डॉक्टर जाहिद अली। आज हमारे बीच में एक पेशेंट है जो सर्वाइकल डिस्क बल्क का प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से उनकी गर्दन में पेन हो रहा है और हाथों में चोटें आ रहे हैं। आज हम उनका ट्रीटमेंट करने जा रहे हैं, कैरोप्रैक्टिस। काफ़ी पेनफुल कंडीशन में है। हाथ में पेशेंट को चोटें भी आते। पेशेंट की कंप्लेन है कि पेशेंट को चोटें भी आते हैं। तो इनके सर्वाइकल में C4 C5 के पास डिस्क बल्ज हो चुकी है, जिसकी वजह से नर्व कॉम्प्रेशन हो रहा है और उसकी वजह से हाथ में चोटें आ रही है, गर्दन में पेन हो रहा है। तो हम आज उनका जो कैरोप्रैक्टिस ट्रीटमेंट है वो स्टार्ट करने जा रहे हैं। जैसा कि टेंडरनेस दिख रहा है मुझे यहाँ पे C4 C5 के पास, इसकी वजह से पेशेंट को पेन हो रहा है और ये हाथ में चोटें भी आ रही है पेशेंट को। थोड़ा स्टिफनेस कम करेंगे पहले शुरू। सर्वाइकल में C4 C5 के पास पेनफुल कंडीशन है पेशेंट की। आंख ढीला छोड़ो और सांस लो, खींचो मत आंख को। ढीला छोड़ो। टेंडरनेस काफ़ी, मसल स्टिफ हो चुके हैं। सिर्फ लेफ्ट साइड में ज़्यादा चोटें हैं। चलो देखते हैं आज। टेंडरनेस है पेशेंट को, काफ़ी पुराना पेन है ये। अभी 2 महीने से ज़्यादा हो गया है पेशेंट को। सांस लो, रिलैक्स। अब ये पहले शुरू हमें स्टिफनेस ही कम करना पड़ेगा। सांस लो, धीरे छोड़ो, धीरे छोड़ो, धीरे छोड़ो। रिलैक्स, सांस लो, लो, रिलैक्स, रिलैक्स, रिलैक्स। रिलैक्स। पलट जाओ, सीधा हो जाओ, सीधा हो जाओ, पलट जाओ। रिलैक्स, धीरे छोड़ो, रिलैक्स, रिलैक्स, रिलैक्स। सांस लो। C23 एडजस्टमेंट। फुल स्पाइन एडजस्टमेंट करने जा रहे हैं। स्टिफनेस अभी कम हो गया है। पेशेंट की स्टर्नम बोन जो है उसमें भी इनका डिसलोकेट हुआ है, जिसकी वजह से पेशेंट का डाइजेशन सिस्टम बिगड़ा हुआ है। स्टर्नम बोन हम आज एडजस्ट करेंगे उनका। सांस लो। स्टर्नम बोन की वजह से
इनका डाइजेशन जो है डाइजेशन ठीक से होता नहीं और टाइटनेस है इनका। रिलैक्स एडजस्ट कर रहे हूँ। लेफ्ट साइड में पेशेंट को जो है अकड़न रहती है, ये कंप्लेन है पेशेंट की। और स्टर्नम बोन का तो प्रॉब्लम साथ में ही है, काफ़ी पुराना क्रोनिक है स्टर्नम बोन का प्रॉब्लम इनको। रिलैक्स, उठ जाओ। इधर आ जाओ, स्टूल पर ही बैठ जाओ। ढीला छोड़ो, ढीला, रिलैक्स, रिलैक्स। अभी धीरे धीरे स्टिफनेस कम होगा, आज का पहला सेशन है, होते होते आपका स्टिफनेस भी कम होगा।